हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब। आज आपका स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हम अपनी किसी भी वीडियो में, किसी भी इंटरेस्टेड वीडियो जब भी कोई बनाते हैं तो उसमें हम मीम्स या साउंड इफेक्ट वगैरह किस तरीके से यूज़ करते हैं और कहां से वो डाउनलोड करें। तो मेन वीडियो इसी पर है कि हमें इंटरेस्टेड साउंड इफेक्ट वगैरह कहाँ से डाउनलोड करने हैं, जिससे हम किसी भी अपनी वीडियो को बहुत ही इंटरेस्टेड बना सकें, बहुत ही अच्छे से लोग उसे देखें और उसे पसंद करें। कोई भी वीडियो अगर विदाउट साउंड इफेक्ट की रहती है तो उसे देखने में मज़ा नहीं आता है। तो इसीलिए हम अपनी वीडियो को इंटरेस्टेड बनाने के लिए उसमें साउंड इफेक्ट और मीम्स का यूज़ करते हैं। मीम्स कहाँ से डाउनलोड करें, आपको एक ही वेबसाइट से सारी मीम्स मिल जाएंगी और उसमें कोई भी कॉपीराइट का डर नहीं रहेगा। आपको उसका लाइसेंस वगैरह आप आसानी से चेक कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊँगा, वीडियो लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। और चलते हैं अब अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो मैं आपको बताता हूं, सबसे पहले जो है आपको क्रोम ओपन करना है। क्रोम में ओपन करने के बाद जो है आप दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर जो सबसे पहले ऊपर आपको डालना है मीम्स डाउनलोड। ठीक है, मीम डाउनलोड मैंने पहले ही डाल रखा है, तो आपको यहाँ डाल लेना है सर्चिंग में। और इसको सर्च जब कर देंगे तो आपको ये फर्स्ट वाली जो वेबसाइट आ रही है, ठीक है, जो फर्स्ट वाली जो वेबसाइट आ रही है, बस आपको इसी को ओपन कर लेना है। memes.co.in करके जो आ रही है, आपको इसी को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस खुल के सामने आएगा। और इस इंटरफेस को आपको यहाँ पर एक ऐड देखने को मिलेगा पहले। तो जो ऐड है इसको आपको हटा देना है। तो ये ऐड हट गया है। ऐड हटने के बाद जो है आपको यहाँ पर ऊपर लिख के आ रहा है रिसेंट। ठीक है, रिसेंट पर आपको क्लिक करना है। मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये देखो रिसेंट लिख के आ रहा है, रिसेंट पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ से जो रिसेंट जो होंगी वो मीम सारी खुल जाएंगी। तो ये देखो एक ऐड ओपन फिर से हो गया है। तो ऐड आते हैं जब आप फ्री में कोई चीज़ करते हैं। तो ये रिसेंट वाली मीम्स जो हैं, एक मिनट, ये आ रही हैं। ये देखो नीचे आ गई हैं जो रिसेंट्स वाली मीम्स हैं सारी, ये आ गई। देखो मैं यहाँ देखो धोनी का एक क्लिप पड़ा हुआ है, देखिए आप। इसके बाद देखो नीचे और भी पड़ी हुई हैं जो भी रिसेंट में इस टाइम होंगी, ये देखिए आप। तो ये बहुत सारी क्लिप्स पड़ी हुई हैं, आप यहाँ चेक कर सकते हैं। उसके बाद में जो है आपको मैं दूसरे तरीके से बताता हूँ। यहाँ पर देखो ये ट्रेंडिंग आ रही है। ट्रेंडिंग मतलब जो अभी इस टाइम चल रही है, हर एक इंसान अपनी वीडियो में उसे यूज़ कर रहा है। तो आप ट्रेंडिंग पर जब क्लिक करेंगे तो आपको जो बहुत ही पॉपुलर मीम्स हैं वो आपको सारी मिल जाएंगी। तो देखो सबसे पहले ये देखो, एक ये वाली बहुत ज़्यादा पॉपुलर चल रही है इस टाइम, सुनिए आप इसे। और उसके बाद में ये वाली जो देखो, ये हंसने वाली है, ये तो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर, हर किसी वीडियो में आपको देखने को मिलेगी। देखो इस पे नीचे लिखा भी है दोस्तों, ये आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। कॉपीराइट फ्री मीम्स वीडियो डाउनलोड फॉर यूट्यूब एडिटिंग वीडियो हेल्प यू मेक। तो ये सब पूरा इनका इन्होंने फ्री डाल रखा है। इस पर आप यहाँ से आसानी ले सकते हैं, कोई भी कॉपीराइट नहीं आता। मैं अपनी वीडियो में भी यहाँ से ही यूज़ करता हूँ, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आराम से यहाँ से मीम्स डाउनलोड करिए आप और अपनी वीडियो में यूज़ करिए इसे। ठीक है, तो बहुत सारी देखो यहाँ पर ट्रेंडिंग में पड़ी हुई हैं जो भी हैं, तो आप यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं इन मीम्स को और अपनी वीडियो में आप इसे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है आपको। ये तो डाउनलोड नीचे लिख के आ रहा है, तो आप इस पर क्लिक करके यहाँ से डाउनलोड बड़ा बड़ा लिख के आ रहा है, यहाँ से आप आसानी डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों और अपनी वीडियो में आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको ये यूज़ करना नहीं आ रहा है कि किस ऐप से एडिटिंग करके मुझे यूज़ करना है, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बना रहा हूँ, आपको बहुत ही जल्दी मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। और इसी तरीके की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो पहले से पड़ी हुई है चैनल पर। और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना, क्योंकि ऐसी ही सर्चिंग वीडियो मैं आपके लिए खोजता रहता हूं, बनाता रहता हूं। जो भी मुझे पता चलता है कि कहां से मेरे यूट्यूबर्स को परेशानी हो रही है वीडियो वगैरह में, तो इस तरीके से अच्छी अच्छी साइट्स के नाम मैं बताता रहता हूं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।